A very good evening to all. This is डॉक्टर मनोज बंदवा और फ्रेंड आज हम एक 6 महीने के बच्चे का केस डिस्कस करेंगे। ये जो 6 महीने का बच्चा है इसको चेस्ट में काफ़ी कंजेशन है और जो पेरेंट्स इलाज वगैरह करवा रहे हैं बट जो उसकी जो खांसी में कुछ आराम नहीं मिल रहा है और जो लोकल के जो डॉक्टर हैं MBBS वगैरह जो जिन्होंने देखा है उनको उसने उसको आगे के लिए रेफ़र किया कि आप इसको एडमिट करवाइए। काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम है इस बच्चे को और बच्चे की शक्ल से ही देखने में लग रहा है कि वो तक सांस तक नहीं ले पा रहा है, इतना उसको खांसी चल रहा है। तो बच्चे को जब मेरे पास लेकर आए तो मैंने उसका वीडियो भी कुछ ग्रुप में पोस्ट किया, आप देखिए उसको। तो मैंने बच्चे को उसकी मदर ने पूछा कि डॉक्टर साहब बार बार है ना खांस रहा, जैसे जीवान निकाल कर उसे उब के ले रहा मतलब उसकी उल्टी नहीं हो रही है पर उब के ले रहा है, वो जीवान बाहर कर करके वो पूरा मतलब निकाल नहीं पा रहा है कि उसको उल्टी हो नहीं हो रही, बस वो ऐसे बस उल्टी जैसा कर रहा है, हो नहीं रहा है उससे। और बच्चे का जो चेहरे का जो हाव भाव, जो उसकी कंडीशन और बच्चा खांसते खांसते रो रहा है, वो ज़ोर ज़ोर से मतलब रोए जा रहा है, आंसू टपक रहे उसके। आप इसका मैं भी वीडियो आपको इस वीडियो के बीच में डालता हूँ, आप देखिए उसको। और ये जो स्टेट है, ये जो हमारे जो न्यू कमर्स होम्योपैथ हैं उनको उनके लिए काफ़ी अच्छी चीज़ है कि उनको ये देखने को मिलेगा कि ये चीज़ क्या है और हमने इसी पे बच्चे को प्रिस्क्राइब किया है मेडिसिन। और आप इस वीडियो को देखिए, फिर इसके बाद में हम केस को एनालिसिस करेंगे और उसके बाद में हम बच्चे का जो हमने 15 मिनट का फॉलोअप लिया है, फिर उसके बाद मैंने बच्चे को तकरीबन 4 घंटे मेरे क्लिनिक में बिठा कर रखा। उसके बाद से वो उब के आना और वो खांसी के जो पेरॉक्स धड़ाधड़ खांसी ऐसी मतलब कि बंद होने का नाम नहीं ले रही, लंबे लंबे पेरॉक्स आ रहे थे खांसी के, वो सब थम गए और बच्चा बिल्कुल प्लेफुल हो गया मेरे फर्स्ट डोज। और हमने डोज को भी रिपीट नहीं किया, एक ही डोज दिया और उसके बाद वो बिल्कुल नेक्स्ट डे तो काफ़ी इम्प्रूवमेंट, मतलब एडमिट वाली कंडीशन तो बची ही नहीं हमारे फर्स्ट डोज के बाद। तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए और हो सके तो वीडियो को अगर आप एनालाइज कीजिए, देखिए, कोशिश कीजिए क्या चीज़ है ये। और तो मैं इस वीडियो के साथ में आप जस्ट देखिए, फिर हम इसके बाद केस को एनालाइज करते हैं। हाँ या आंसू बह रहे नहीं हाँ आंसू भी है, खांसी तो का वंटी में ऐसे ही तो है। तो का वंटन भी ऐसे ही खांसी तो का है, दवा भी कराई, दवा भी पिलाई और वीक से डेली और एक से कैप्सूल डेली केक भी रही, इंडा भी खा सोपर दिया, फिर भी ऐसे खांसी तो का ये ने जो खांसी वजह कई वजह कई वजह खांसी भी ज़्यादा खांसी ज़्यादा व्यक्त करे यार ये असर करे ठीक है। ये खांसी कब रहे जिन करे आम आई से यहाँ न कोई में मुंडे पे खकारा नकारा काढ़े यहाँ ऐसा जे यूँ कर करवा लगी जे जो कि खांसी तो का वंटी में आटू बोल नहीं साले पर तो का खांसी वंटी में असर ही करी दवा भी पाई आके फिर लेके जावी पहला वाले की दवा कुछ दी फिर दूसरी जगह दवा कराई भी नहीं फिर कभी
फर्क पड़ी जाए कभी क्रीम करें जे दवा ले दी हैं पहले कम खांसी थी थी सरकारी में दवा लाए तो फर्क पड़ी जाए तो एक काम कर। तो फ्रेंड आपने वीडियो देखा। वीडियो में बच्चे के चेहरे पे कितनी परेशानी, कितनी सफरिंग है। तो ये चीज़ क्या है, बच्चा इतना परेशान हो रहा है। जब हम एक लेमन की तरह, जो हमारे जो सीनियर हैं, मेंटर्स हैं, जो हमको ये अक्सर ये टिप्स देते हैं होम्योपैथिक प्रैक्टिस के लिए कि आप जब भी पेशेंट को देखें तो एक लेमन की नज़र से देखें, क्योंकि हम उसको एज अ होम्योपैथ देखेंगे तो हम उसके दर्द को फील नहीं कर पाएंगे। इस बच्चे में मुझे फर्स्ट देखते ही उस पर तरस आ गई। इतना परेशान है तो उसकी वजह से मुझे उसमें बड़ी दया आ गई कि बच्चा कितना परेशान है। जब आपको ये फील आने लगे किसी को देखने के बाद कि अरे बाप रे, हो, आपको अंदर से फील हो कि बाप रे बाप कितना परेशान है। तो व्हेन यू फील कि सामने वाला बहुत परेशान है, बहुत पीड़ा में है, बहुत तकलीफ़ में है, ये बच्चे को देखने से कितना लग रहा है कि बाप रे बाप कितना परेशान है बच्चा। तो ये क्या है, ये एक एंग्विश की स्टेट है। एंग्विश क्या होता है ना, सीवियर मेंटल एंड फिजिकल सफरिंग। ये फेस पे भी दिखती है, जैसे बच्चे के फेस पे दिख रही है। आपने कई बार मेंसेस की कंडीशन में या रिजल कॉलिक के केसेस में या छोटे बच्चों के केसेस में देखा होगा, बच्चे कितना ऐसे मुंह सिकोड़ कर होते हैं, उनको बहुत पेन होता है जो चेहरे पे दिखता है, दैट इज़ एंग्विश। तो ये एक एंग्विश की स्टेट है जिसमें बच्चा अभी है और जिसको देखकर हमको फील हो रहा है बाप रे बाप बच्चा बहुत परेशान है और बहुत तकलीफ़ में है, दैट इज़ एंग्विश। और उसके साथ बच्चा खांस रहा है, एंग्विश की स्टेट है। और अभी कंडीशन क्या है, कफिंग का प्रॉब्लम है। तो रूब्रिक है हमारा सबसे फर्स्ट रूब्रिक, एंग्विश कफ ड्यूरिंग। और बच्चे के रोते रोते खांसते खांसते आंसू बाहर आ रहे हैं, वीपिंग कफ ड्यूरिंग। और एक चीज़ बच्चे ने आपने देखा होगा कि खांसते को तो ऐसे करा हो, है ना। तो ये रूब्रिक है हमारे पास, कफ सडन पैरोक्सिस्मल रैचिंग एंड गैगिंग विथ, मतलब उपके आ रहे हैं, एकदम उपके जैसी कंडीशन हो रही है पर आ नहीं रहे हैं, मतलब कहते हैं ना बहुत से उपके जैसा लग रहा है पर आ नहीं रही है, रैचिंग एंड गैगिंग, मतलब कोई गला घोट देने के बाद में जैसे मुंह से जीवान बाहर आती है ना अपनी। जनरली जब भी आप कभी अगर गैगिंग को फील करना है तो अपना खुद का गला दबा के देखिए, आप ऐसे जीवान बच्चा कर रहा है बाहर। तो हमने इन 3 रूब्रिक के बेस पे, और मदर ने काफ़ी चीज़ें बोली कि बच्चा चिड़चिड़ा है वगैरह वगैरह, रात में खांसी बहुत ज़्यादा चल रही है। बट इस केस में ऑब्जर्वेशन से अगर मैंने इस केस को देखने पर सबसे पहला रूब्रिक एंग्विश कफ ड्यूरिंग, विपिंग कफ ड्यूरिंग, एंड थर्ड कफ सडन। जब भी अचानक उसको ऐसे पैरोक्स में आते हैं तो बच्चा ऐसा करने लग जाता है बिल्कुल। तो कफ सडन पैरोक्सिमल गैगिंग रचिंग विथ। और एक और रूब्रिक है जिसमें सिंगल गैगिंग है, वो है स्टमक में वॉमिटिंग विथ गैगिंग कफ। खांसी के साथ में उसको गैगिंग जैसा सेंसेशन हो रहा है, उल्टी जैसा पर हो नहीं रही है। और इस बेस पर हमने पेशेंट बच्चे को ड्रोसेरा 30 सिंगल डोज, और उसके बाद फिर हमने उसको 15 मिनट के बाद पूछा तो काफ़ी रिलीफ बच्चे को था। बच्चे के वो जो पैरोक्स में बहुत लंबे लंबे पैरोक्स में आए थे। आप देखिए कि ड्रोसेरा के अंदर आप देखिए कफ सडन पैरोक्स में लॉन्ग कफ, शॉर्ट कफ, काफ़ी रूब्रिक है खांसी के, अनइंटरप्टेड पैरोक्स में आते हैं, धड़ाधड़ चलते हैं, वॉमिटिंग कफ ड्यूरिंग ईटिंग आफ्टर टीयर, मतलब ढेरों रूब्रिक हैं आपके ड्रोसेरा के अंदर चाइल्ड के कफ के साथ में। तो हमने ये 3-4 रूब्रिक के बेस पर पेशेंट को ड्रोसेरा 30 का एक डोज दिया, और उसके 4 घंटे बाद हमने एक और फॉलोअप लिया, जो मैं आपको अभी इस वीडियो के साथ में दे रहा हूँ। अब देखिए कितना इम्प्रूवमेंट है बच्चे में, और बच्चे ने नेक्स्ट डे तक तो काफ़ी इम्प्रूवमेंट ले लिया। जहाँ ये एडमिट की कंडीशन में था बच्चा, ये बच्चा पूरी तरह से रिकवर हो गया 2 से 3 दिन के अंदर। तो ये था बहुत ही ईजी और सिंपल केस ऑन द बेस ऑफ ऑब्जर्वेशन ड्रोसेरा का, एंग्विश कफ ड्यूरिंग। आप ध्यान रखिएगा, नेक्स्ट टाइम ये रूब्रिक आपको आपकी डे टू डे प्रैक्टिस में बहुत काम आएगा। आपको देखते ही बच्चे को पकड़ लेना है कि ये एंग्विश की स्टेट में है। आप देखेंगे कि नेक्स्ट टाइम हम और किसी एक और ऑब्जर्वेशन में खांसी का एक केस देखेंगे तो ये
सिंपल सा केस डोज का आप इसका फॉलोअप देखिए। और वीडियो अब बाकी और अच्छे अगर ऑब्जर्वेशन देखें तो आप और मेरे वीडियो देख सकते हैं जहाँ पे ऑब्जर्वेशन के भी हैं, केसेस के भी हैं। तो आज के लिए थैंक यू। अब कैसी है? अब घंटे की थोड़ी खावी है, अभी तक खांसी नहीं के बाद खांसी नहीं साली पण सांस वास हजू जोर जोरती नहीं साली, कम सनिक साली थी, फिर वो लगी कि दुख पावा जाती रही। अभी ठीक है बिल्कुल। अभी रोई हुई के बाद तो नहीं रोई? दूध पिला रही थी, दूध पिलाई थी। हाँ दूध पिलाई नहीं, उसके बाद खांसी वगैरह कहीं भी नहीं चली? हाँ नहीं साली खांसी तो बड़े खेले तो कितना महीने गया? 5 महीने तेरी की